हेलो गाइस, आज हम रिव्यू करने वाले हैं विबेटो का कीबोर्ड। ये मैंने ऐसे ही ख़रीदा था क्योंकि मुझे एक एक्सपेंसिव वाला ख़रीदना था, बट उस रिसर्च में मुझे बहुत टाइम लगेगा, तो मुझे इमीडिएट नीड के लिए एक बेसिक कीबोर्ड चाहिए था जिससे मैं ऐसे ही खेल सकूं। तो मैंने ये कीबोर्ड ख़रीदा है। एक्चुअली इट्स फॉर माई मदर, टू बी ऑनेस्ट। तो शी प्लेज कीबोर्ड वेरी वेल, तो उनके लिए मुझे लेना था अभी बगैर कुछ ज़्यादा सोचे। तो आई हैव ऑर्डर्ड दिस कीबोर्ड। अभी हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या आया है और ये कैसा है, इसको रिव्यू करते हैं हम। आप देख सकते हैं कि इसके साथ एक केबल आई है जो इसको अटैच करने के लिए है, और एक कीबोर्ड आया है, और इसके बैक साइड में एक माइक अवेलेबल है। अब हम देखते हैं ये सारी चीज़ें, इसको प्ले करते हैं सबसे पहले हम। आप देख सकते हैं कि इसमें 3 पोर्ट है। ये माइक अटैच करने के लिए है। ये यूएसबी का पोर्ट है, बट इसमें आई थिंक ये सिर्फ दिया है, यहाँ हम यूएसबी लगा सकते हैं। इट इज़ नॉट एक्चुअली वर्किंग। तो एक टाइप सी पोर्ट है इसको कनेक्ट करने के लिए, और एक ऑक्सिलरी पोर्ट है माइक कनेक्ट करने के लिए, ईयरफोन्स कनेक्ट करने के लिए। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें 8 मोड्स हैं वॉइसेस के। मैं अभी प्ले करके बताऊंगी कौन से हैं, और बेसिक वही बच्चों वाले ट्यून्स हैं, और ये कुछ बेसिक ट्यून्स इसमें अवेलेबल हैं, और रिदम्स हैं। और यहाँ से आप टेम्पो बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, ऑन ऑफ स्विच है। ठीक है, अब हम इसको प्ले करते हैं। अभी हम इसको पावर ऑन करेंगे। इसका कुछ इस तरीके का बेसिक साउंड है। इसमें बहुत सारे साउंड्स हैं। ये इसकी फुल वॉल्यूम है। बहुत लाउड है, मतलब काफ़ी अच्छा खासा लाउड है। और कुछ ड्रम्स के साउंड है, और कुछ म्यूज़िक है। इसमें हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। आपने देखा, मैंने अभी रिकॉर्ड क्लिक करा, कुछ प्ले करा और प्ले करा, तो रिकॉर्ड प्ले हो गया। ठीक है, अभी हम आगे देखते हैं। रिदम्स है, इसमें 8 रिदम्स है। ये रिदम्स प्रैक्टिस करने के लिए होती है, आप इसके साथ साथ बजा सकते हो। तो ये रिदम है, ऐसी 8 रिदम्स है। मैं आपको सारी सुनाती हूँ। यह है फर्स्ट। तो ये आपने सारी रिदम्स देख लिया है। इस तरीके का ये कीबोर्ड है, जो प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा है। और अभी हम इसका माइक देखते हैं। एक और चीज़, इसका ऑन ऑफ स्विच ऑफ कर दिया है मैंने इसको। चलिए, अब हम इसका माइक देखते हैं। अभी मैंने माइक अटैच कर दिया है, और आप अभी आप साउंड सुनिए। बच्चों वाला माइक है, मतलब कुछ ऐसा खास नहीं है, बेसिक्स है। बट हाँ, अभी मैंने लिया कितने में, ये मैंने सिर्फ 800 रुपीज़ में लिया है, और उस हिसाब से भाई ये बहुत ही अच्छा सौदा है। यदि आपको अपने बच्चों के लिए लेना है या किसी को छोटा मोटा गिफ्ट देना है, इसकी वर्किंग मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है। इसमें काफ़ी सफिशेंट साउंड्स हैं एक बिगिनर के लिए, एक बच्चे के स्पेशली सीखने के लिए, और थोड़ा बहुत छोटा मोटा गेम खेलने के लिए माइक है। माइक का यूजुअली ऐसा कुछ काम आता नहीं है, बहुत ही ज़्यादा ऑनेस्टली कहूँ तो एवरेज सी क्वालिटी का है, बट बच्चों के लिए ठीक है, बहुत अच्छी चीज़ है। डेफिनेटली ये प्रोफेशनल कीबोर्ड तो है नहीं, बट वेरी गुड फॉर बिगिनर्स, एंड यू कैन गो फॉर इट।
इसकी लिंक के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं, मैंने इसकी लिंक प्रोवाइड कर रखी है। ये मैंने अमेज़ॉन से मंगवाया था, इसकी 1 डे डिलीवरी हुई थी, ये मुझे 800 का पड़ा। और फॉर मोर सच वीडियोज़ प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट। थैंक यू, बाय। और आपको यदि किसी और चीज़ को रिव्यू करवाना है तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं, मैं उसको ख़रीद कर आपके लिए रिव्यू कर सकती हूँ। थैंक यू, बाय।